ସୁସ୍ମିତା ସୋରେନ ମୁର୍ମୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୋର ଏ ଚ୍ୟାନେଲ ଯାହାର ନାଁ ହେଉଛି ମୁର୍ମୁସ୍ ରୟାଲ କିଚେନ। ଆପଣମାନେ ମୋ ଫର୍ଷ୍ଟ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ପସନ୍ଦ କରିଥିବାରୁ, ଲାଇକ୍ କରିଥିବାରୁ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଥିବାରୁ, ଭଲ ଭଲ କମେଣ୍ଟସ୍ ଦେଇଥିବାରୁ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଅଶେଷ ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛି। ମୁଁ ଯେଉଁ ଡିଶ୍ ଆଜି ଆପଣମାନଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବାକୁ ଯାଉଛି ସେଇଟା ମୟୂରଭଞ୍ଜର ଗୋଟେ ଫେମସ୍ ଡିଶ୍ ଯାହାର ନାଁ ହେଉଛି ମାଂସ ପିଠା। ତ ସେଥିପାଇଁ ଆମକୁ ଦରକାର ପଡ଼ିଥାଏ ସୋରିଷ ତେଲ, 300 ଗ୍ରାମ ବୋନ୍ଲେସ୍ ଚିକେନ୍ ଯାହାକୁ ମୁଁ ଛୋଟ ଛୋଟ ପିସ୍ କରିକି ହଳଦୀ ଆଉ ଲୁଣରେ ମ୍ୟାରିନେଟ୍ କରିକି 15 ମିନିଟ୍ ହେଲା ରଖିଛି, କଟା ହୋଇଥିବା 2 ଟମାଟୋ, କଟା ହୋଇଥିବା ଗୋଟେ ବଡ଼ ପିଆଜ, କଟା ହୋଇଥିବା ଧନିଆ ପତ୍ର, ରିଫାଇନ୍ ତେଲ, ଅଦା ରସୁଣ ପେଷ୍ଟ, ହଳଦୀ ଗୁଣ୍ଡ, ଲଙ୍କା ଗୁଣ୍ଡ, ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ଲୁଣ, ଚିକେନ୍ ମସଲା, ଗରମ ମସଲା, ଟମାଟୋ ସସ୍, ଚିଲି ସସ୍, ଅରୁଆ ଚାଉଳର ଚୁନା, ଆବଶ୍ୟକତା ହିସାବରେ ପାଣି ଓ 2 ଖଲି ପତ୍ର। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମୁଁ ଖଲି ପତ୍ରଟିକୁ ଗୋଲ ଆକାରରେ କାଟିଦେଇଛି। ଆଉ ଭଲ ଭାବରେ ଆପଣମାନେ ମନେ ରଖନ୍ତୁ, ତାକୁ ଆପଣ 15-20 ମିନିଟ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପାଣିରେ ବତୁରେଇକି ଭଲରେ ଶୁଖେଇକି ବ୍ୟବହାର କରିବେ, ଯେମିତି ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ କରିକି ରଖିଛି। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଏବେ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ମୁଁ ଆଗ ଆପଣଙ୍କୁ କହିଦେବି କି ମୁଁ ଆଜି ଆପଣଙ୍କୁ 2 ପିଠା କରିକି ଦେଖେଇବି, ଗୋଟେ ଷ୍ଟିମ୍ ବାଲା, ଗୋଟେ ଫ୍ରାଏ ବାଲା। ଏବେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଫ୍ରାଏ ବାଲା କରିକି ଦେଖେଇବି। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଏବେ ଗ୍ୟାସ୍ ଅନ୍ କରିବା, କଢ଼େଇଟି ଚଢ଼େଇବା। କଢ଼େଇଟି ଗରମ ହୋଇଗଲା ପରେ 6-7 ଟେବୁଲ ସ୍ପୁନ୍ ସୋରିଷ ତେଲ ପକେଇବା। ସୋରିଷ ତେଲଟିକୁ ଭଲ ଭାବରେ ଗରମ କରିସାରିଲା ପରେ ସେଥିରେ କଟା ହୋଇଥିବା ପିଆଜଟିକୁ ପକେଇକି ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିଦେବା। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଆପଣ ସେତେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଫ୍ରାଏ କରିଚାଲିଥିବେ ଯେତେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପିଆଜର ଲାଇଟ୍ ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ ଆସିନଥିବ। ଏବେ ଆମର ଅଲରେଡ଼ି ପିଆଜଟି ଭଲ ଭାବରେ ଫ୍ରାଏ ହୋଇଗଲାଣି, ସେଥିରେ ଆମେ 2 ଟେବୁଲସ୍ପୁନ୍ ଅଦା ରସୁଣ ପେଷ୍ଟ ପକେଇବା ଓ ତାକୁ ଆମେ ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିଦେବା। ତାପରେ 1 ଟେବୁଲସ୍ପୁନ୍ ହଳଦୀ ଗୁଣ୍ଡ ପକେଇବା, ତାକୁ ବି ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିବା। 1 ଟେବୁଲସ୍ପୁନ୍ ଲଙ୍କା ଗୁଣ୍ଡ, ସେଇଟା ଆପଣଙ୍କ ଇଚ୍ଛାରେ ପକେଇବେ ଲଙ୍କା ଗୁଣ୍ଡ କେତେ ପରିମାଣରେ ରାଗ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ତାକୁ ବି ଆପଣ ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିଦେବେ। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ମୋ ମସଲାଟି କଢ଼େଇରେ ଲାଗିବାକୁ ବସିଲାଣି, ତ ସେଥିପାଇଁ କିଛି ପାଣି ପକେଇବା ଓ ତାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ସେ ପାଣି ସହିତ ମସଲାଟିକୁ ମିକ୍ସ କରିଦେବା। ମିକ୍ସ ହୋଇଗଲା ପରେ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ଲୁଣ ପକେଇବା, ତାକୁ ବି ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିସାରିଲା ପରେ କଟା ହୋଇଥିବା 2 ଟମାଟୋଟିକୁ ସେ ମସଲାରେ ପକେଇକି ତାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିଦେବା। ତାପରେ 1.5 ଟେବୁଲସ୍ପୁନ୍ ଚିକେନ୍ ମସଲା ପକେଇବା, ତାକୁ ବି ମଧ୍ୟ ଆପଣ ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିଦେବେ। ସେଥିରେ ଆମେ 2 ଟେବୁଲସ୍ପୁନ୍ ଟମାଟୋ ସସ୍, 1 ଟେବୁଲସ୍ପୁନ୍ ଚିଲି ସସ୍ ପକେଇକି ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିଦେବା ଓ କିଛି ପରିମାଣର ପାଣି ପକେଇକି ସେ ମସଲାଟିକୁ ସେଇ ପାଣିରେ ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିଦେବା ଓ ତାକୁ 5-6 ମିନିଟ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମସଲା କଷିବା ପାଇଁ ଛାଡ଼ିଦେବା। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମୋ ମସଲାଟି ଅଲରେଡ଼ି କଷିଗଲାଣି, ତ ସେଥିରେ ଆମେ ମ୍ୟାରିନେଟ୍ କରିଥିବା ଚିକେନ୍ଟିକୁ ପକେଇଦେବା। ଆଉ ଭଲ ଭାବରେ ସେ ମସଲା ସହିତ ଆମେ ମିକ୍ସ କରିଦେବା। ଏବେ ଆମେ ଚିକେନ୍ଟିକୁ କଭର୍ କରିକି 5-6 ମିନିଟ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଛାଡ଼ିଦେବା। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ମୋ ଚିକେନ୍ର ପାଣି ଅଂଶଟି ମରିଗଲାଣି, ତା ମାନେ ଚିକେନ୍ଟି ଅଲରେଡ଼ି ମୋର ହୋଇଗଲାଣି। ତ ସେଥିରେ ଏବେ ଆମେ କଟା ହୋଇଥିବା ଧନିଆ ପତ୍ରଟିକୁ ପକେଇ ଭଲ ଭାବରେ ମିକ୍ସ କରିଦେବା ଓ ସେଥିରେ କିଛି ପରିମାଣର ପାଣି ପକେଇଦେବା।
ताको भल भाव मिक्स करदे और ताको आम कि समय पर हार्डली 15-20 मिनिट पर्यंत फुटापी छाड़देव। दर्शक बंधु आपण मैंने देखिपुट मो चिकेन टी ऑलरेडी फुटी आसला तो से आम 1.5 टेबल स्पून गरम मसला पकईकी 2 मिनिट पर्यंत घाटीद। दर्शक बंधु आपण मैंने देखुं मो चिकेन टी हो गला तो एबे आम गैस बंद करदे। दर्शक बंधु एबे आम चिकेन टी को अलग पात्र काढ़ अध घंटे रु घंटे थंडा करने छाड़ीद। मन रखु दर्शक बंधु आपड़ चिकेन टी को भल भाव थंडा करेंगे कारण से आमको अरुआ चाउल चूना मिक्स करार थाए आपड़ जदि गरम कि उषुम चिकेन रे मिक्स करेंगे आमर मिक्स जमा भी भल हेनी कि पिठा करवा टाइम भांगार संभावना रही थाए। दर्शक बंधु एबे मो चिकेन टी पूरा पूरी भाव में थंडा हो गला तो से आम अरुआ चाउल चूना मिक्स करवा। मन रखु दर्शक बंधु मिक्स करवा टाइम आपड़ जदि चाहूबे चामच रे मिक्स करेंगे तो ये भल भाव मिक्स हो पारनी तो से आदि हाथ व्यवहार करेंगे तो आपण मानी भल हम सुविधा भी हम। आपण मैंने देखिपे कि मुझे यहाँ भल भाव मिक्स करुच्ची मिक्स करवा टाइम आपण बारंबार मन रखिथे से मुंडा मुंडा चूना रही था जोटा कि मिक्स करके आपड़ भल भाव गुंड करेंगे। दर्शक बंधु आपण मैंने देखिपे ना यहाँ पाणिया करा बेस काठुआ कर हिसाब से मिश्रण टी बनवाक पड़ो जमी मुझक कर देखी। चलतु एबे आमे गैस ऑन करिबा सेतिरे तावा चढ़ेबा। दर्शक बंधु आपण जदि नॉनस्टिक बदल रे लुहार तावा व्यवहार करिबे आपण मानको पई भल रहिबो कारण जेहेतु आमे एटी मांस पिठा करूचु पिठाटी टिके मोटा आकार रहिबो तो लुहा तावाटी आमो पई सुविधा होबो। सेतिरे एबे आमे रिफाइन तेल पकेबा ताकु भल भाबरे खेळै देकी गरम करिबा पई छाडी दबा। एपटे आमे एबे गुळा प्रस्तुत करिबा। मन रखु दर्शक बंधु आपण गोला प्रस्तुत करुवा बेले हाथ टी गोलार मिश्रण न लगवापू आपरे व्यवहार करुवे। एवं आमर गोला प्रस्तुत हो आसुच्चे आम योलाटी से गरम होता तावे रखिकी ताको गोल आकार पिठाटी बनवा। दर्शक बंधु पिठा बनला टाइम रे पानी रो टिके व्यवहार करुथिबे ताकि हाथ रे जेमती आपणकर न लागु। एबे आमे पिठा चारिपटे रिफाइन तेल पकेबा ताकि एटा मोर तळे न लागिबा पई। मन रखंतु दर्शक बंधु पिठाटी करिला बेले चूला आंचोटी टिके आपण कम रखिबे ताकि एटा भल भाव सिजिबो पिठाटी आमर टिके मोटा अछि आ जदि आप बेसी आंचरे करेंगे ऊपर पड़ भितर भल भाव सीझी ही नथिबो तो से आप मन रखिए कम आंचरे ही ए पिठाटी प्रस्तुत करेंगे। एबे आमे 2-3 मिनिट पे कवर करके छाड़ी दबा ताकि एटा भल भाव सीझिबो। आपण मैंने देखुथिबे पिठाटी तावारे जमा भी लगुनी ता माने एटा ऑलरेडी हो आसला तो एबे आमे ताको उल्टई देकी तापर रिफाइन तेल पकेबा और कवर करदे ता आर पटटा सीझापी। दर्शक बंधु आप देखिपुट आर पट भी मोर अलरेडी सीझीगला आपतीन थर ओल्टी भल भाव फ्राए करेंगे। दर्शक बंधु मोर फ्राए पिठा हो गला यहाँ टी क्रिस्पी रशा कराए पिठा भल लगे। दर्शक बंधु मु तो ऑलरेडी आपन को करके देख सारे फ्राए पिठा चलत मुझे आपन को देखेबी स्टीम पिठा जो थे आमको दरकार पड़ी था 2 एक्स्ट्रा खलीपत्र। दर्शक बंधु आपण मैंने देखिपे मु खलीपत्र साइड साइड रे गोल आकार काटी आ मन रखिए जे कि यहाँ आपहार करने पूर्व 15-20 मिनिट पानी बतरेकी भल भाव सुखे जमी मुझे देखी
तो एबे आमे चालन तो स्टीम पिठा आरंभ करिबा। तो सेति पे प्रथमे गोळा करिकी गोटे खली पत्र उपरे ताकू रखिबा। सेम जिंस जेमति आमे फ्राई पिठा करथिले ताकू टिके आपण पानी व्यवहार करूथिबे। एमति पिठा करे करि सल्ला परे आ गोटे खली पत्र रे ताकू कवर करिके भलो भाबरे टिके प्रेस कर देबे। एबे याकू नेकी आपण गरम करथिबा तावा उपरे पकेइबे ओ ताकू कवर करि देबे। कवर कर सरला परे 5 रु 6 मिनिट परे चालन तो हमें चेक करबा जे कि हमर पिठा हेई कि नाही। आपण माने देखि परथु दर्शक बंधु मोर पिठाटी ऑलमोस्ट सिझी आसिलानी। तो चालन तो एबे हमें ताकू उल्टे दबा। सो दर्शक बंधु आपण माने देखि परछंती मोर एठी केमती पोडा कलर देखा गलाणी। एठी जेमिती पोडा कलर देखा जाउची तार पट भी सेमती सेम हिसाब रे करबा को पड़िबो। तो चालन तो 5 रु 6 मिनिट पर्यंत ताकू आमे कवर करके रखिबा। दर्शक बंधु आपण देखु छथि केमती धुआं भरलाणी। जते बे आपण चेक करबे गैस आंचटी कमे कि आपण चेक करबे। एबे आमे एपोर्ट साइड रे देखिबा पिठाटी हेइछि कि नाही। आपण देखु छथि एठी केमती कलर चेंज हेलाणी। मोर ऑलरेडी पिठाटी हेई गलाणी। देखंतु मु आपनकु करिके देखौछि कोबरा पिठाटी हेइछि पूरा तार पूरा पीसेस पूरा पिठा अंशटी बाहरिलाणी। देखौछन्ति भांगिबार चांसेस भी नै। भल भाबरे ए पिठाटी को करिबे पिठाटी जम्मा भी भांगिबानी। ए देखौछन्ति तो एबे जेतु एटा गरम अछि ताकू आमे थंडा करि देबा। थंडा करले सेटा बहुत भल भाबरे पिस्ता बाहरिबो। चलो दर्शक बंधु आमर तो ऑलरेडी पिठा हो गला। एबे आमे आपको थंडा करिया पे छाड़ देबा। तो गैस टी एबे आमे बंद कर देबा। दर्शक बंधु आमे जो पिठाटी को ठंडा करबा पे छाड़ी देथिले सेटा ऑलरेडी ठंडा हो गलाणी। चलंतु एबे आमे चेक करबा पिठाटी आमर पूरा पूरी भाबरे हेई जाईची ना नाही। दर्शक बंधु आपण माने देखि परथिबे पिठाटी आमर भलो भाबरे हेई जाईची कारण आम हल्ली पत्र रे जम्मा भी लागी नाही। याकू बहुत सावधान रे करिबे आ एथि पे आपनकू टिके पेसेस रखिबाकू पड़िबो। जदि आपन टिके गड़बड़ कर देले पिठा भांगिबार पूरा पूरी भाबरे चांसेस रहिजी। दर्शक बंधु मो ऊपर कवर करथिबा खली पत्र टी ऑलरेडी काढ़ी देलेनी। एबे हमर तळ खली पत्र रे पिठाटी जेमति न लागी थाउ सेटा आमे चेक करिबा। दर्शक बंधु आपण देखि परछंती मोर पिठाटी बहुत भल भाबरे हेइची। आपण आराम रे चेक करिवे नले पिठाटी भांगी जीवो। मो पिठाटी बहुत भल भाबरे हेई गलाणी। तो चालंतु एबे आमे ताकु गोटे प्लेट रे काढ़ी दबा। दर्शक बंधु ताकु आराम रे आपण उल्टेबे जेमति मु आपनकु उल्टे कि देखैछि। तो एबे हमर प्रस्तुत होई गला स्टीम पिठा। दर्शक बंधु देखंतु केते सुंदर देखा जाउछि। जो माने हेल्थ प्रति कॉन्शियस अछन्ति से माने ए डिश को घरे बने कि खाई परिबे। सो वेल दर्शक बंधु मु तो ऑलरेडी आपनकु करिकि देखै सलेनी दुई प्रकार मांस पिठा। गोटे होची फ्राइड मांस पिठा आ गोटे होची स्टीम मांस पिठा। या सहित आपण जदि चाहिबे चटनी किबा दही सहित व्यवहार करि परिबे किंतु मु एठी आपण को टमाटो और चिल्ली सॉस आउ मसला दही सहित प्रस्तुत करके देखैछि। सो दर्शक बंधु मु तो ऑलरेडी आपण मानको चटनी सहित मांस पिठा करके देखै सलेनी। एबे आपण मानको टर्न आपण घरे ट्राई करंतु अलगा मानको करके खुआंतु आ तारो स्वाद अनुभव करंतु। दर्शक बंधु जदी आपण को मोर टिप्स भल लागला तले प्लीज लाइक करंतु घरे ट्राई करके कमेंट्स दियंतु अलगा मानको सहित शेयर करंतु आ प्लीज मो चैनल को सब्सक्राइब करिया पे जम्मा रे भी भूलिबेनी। रहिली आपण को मधुस्मिता। नमस्कार। जय जगन्नाथ।